गाइस मैं काम से छुट्टी होने के बाद यहाँ पे आ चुका हूँ नहाने के लिए। साथ में इसको भी नहलाने के लिए आया हूँ। इसको भी नहा दूंगा। अभी नहा के आप लोगों को वीडियो दिखाऊंगा अभी नहाने के बाद क्या रिएक्शन आता है इसका भी। अभी नहाने के लिए ले जाऊंगा। पार्ट 2 में देख लेना है कि इसको नहाया हुआ। हर किसी को तो नहाने नहीं देता है ये, पर मैं नहाने का ट्राई करूँगा इसको, क्योंकि ये बहुत बदबू मार रहा है। 2 दिन 3 दिन से नहीं नहाया है और मेरे को इतना तो टाइम नहीं मिलता है नहाने के लिए। तो इसको नहलाने के लिए मेरे को टाइम मिलता है। हर वक्त इतना देर छुट्टी होती है। ये बहुत जोर से काट रहा है गाइस। बाद में बात करो, लाइक करो, फॉलो करो।